Assalamu alaikum, dear students of class 7th. Today we will discuss a new topic, that is transportation in plants and animals, chapter 11 from your science subject. Dear students, living organisms need food, water, and oxygen for their survival. In case of green plants, carbon dioxide, water, and sunlight are required. These substances are needed to be carried or transported to various parts of the body. देखो, हम लिविंग ऑर्गेनिज्म में हम तीन चीज़ें हमें बहुत इंपॉर्टेंट है. वन इज़ वाटर, सेकंड इज़ food, and third is air. These are the things that we need for our survival. In case of plants, हम plants की बात करते हैं तो वो लेते हैं, they take carbon dioxide, वाटर, सनलाइट. ये वो वहाँ पे ये चीज़ें ज़रूरत है. और एक पिगमेंट है वहाँ पे जो जिससे ये अपना फूड बनाते हैं, वो that's the food afterwards that's carried to various parts of the body by a well developed, that is, system. In addition, waste materials produced within the body are also needed to be removed. Do you know there is a system called transportation system in organism for this purposes? इसीलिए वेस्ट मटेरियल्स जो हमारे बॉडी में प्रोड्यूस होते हैं वो भी एक मैकेनिज़्म के ज़रिए, एक सिस्टम के ज़रिए बाहर निकलते हैं हमारी बॉडी से. उस चीज़ के लिए हमारे पास एक ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, वो उस चीज़ के लिए काम आता है. In case of plants, there is a system of independent channels which, while in animal transportation is brought about by a circulatory system. अगर हम प्लांट्स की बात करते हैं तो प्लांट्स में एक चैनल सिस्टम है जहाँ से ये मतलब ये चीज़ें ट्रांसपोर्ट होती हैं. और एक अगर इंसान ह्यूमन बीइंग्स की बात करते हैं, इंसानों की बात करते हैं, तो एनिमल्स की बात करते हैं, तो वहाँ पे एक वेल डेवलप्ड ट्रांसपोर्टेशन सर्कुलेटरी सिस्टम है. ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल्स इन प्लांट्स. Earlier we have studied that water required for food manufactured by the plant is absorbed from soil, brought to the root system and food synthesized in the leaves. Water, देखो क्या है कि जो हमें पानी ज़रूरत है इन प्लांट्स में फूड बनाने में, तो वो कहाँ से आता है? वो रूट से वो लीव्स तक चला जाता है. एक सिस्टम है वहाँ पे, तो कैनल सिस्टम है वहाँ पे, तो वहाँ से वो चला जाता है किसमें, लीव्स में. तो सिमिलरली जो फूड वहाँ से प्रोड्यूस होता है तो वो भी एक चैनल्स के ज़रिए बाकी पार्ट्स में चला जाता है. The water absorbed from the soil through the root system has to be moved upwards to the other parts of the plant, and the food synthesis in the leaves has to be carried to the other part. तो देखो, जो पानी हमें रूट से लेते हैं तो वो एक चैनल के ज़रिए चला जाता है. जो फूड वहाँ से निकलता है तो वो भी एक सिस्टम के ज़रिए अदर पार्ट्स में चला जाता है. द मेथड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन इन डिफरेंट प्लांट्स वेरी. देखो, ये भी एक वेरी करता है, मतलब ये सिस्टम किन में प्लांट्स में. अगर हम वहाँ पे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात करते हैं, व्हेन वी टेल यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, वो हम बोलते हैं कि ये वो ऑर्गेनिज्म विच आर मेड अप ऑफ ए सिंगल सेल. वहाँ पे एक यूनिट हमारे पास है, क्लामिडोमोनास ने दिया है, एमोबा है, पैरामीशियम है, यूग्लेना है, स्पाइरो वगैरह है. तो दीज आर ऑल यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म. वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे एक मेथड काम आता है उसमें ट्रांसपोर्टेशन में, उसको बोलते हैं हम डिफ्यूजन. तो डिफ्यूजन क्या है? डिफ्यूजन ये एक मैकेनिज्म, ये मोमेंट है. डिफ्यूजन मोमेंट ऑफ पार्टिकल्स फ्रॉम हायर कंसंट्रेशन टू लोअर कंसंट्रेशन अंटिल दे आर स्प्रेड आउट इवनली. तो ये एक मैकेनिज्म है, ये जो मोमेंट ऑफ पार्टिकल्स होता है फ्रॉम हाई ज़्यादा से कम तक. अगर हम एमोबा की बात करते हैं तो वहाँ पे अगर हम वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है अंदर, लेकिन बाहर वो कम रहता है, तो अंदर से निकलता है वो बाहर. अगर उसको पानी की ज़रूरत होती है तो वो बाहर पानी ज़्यादा रहता है, अंदर पानी कम रहता है, तो वहाँ पे बाहर से अंदर आता है. उसको बोलते हैं हम, वी कॉल इट एज डिफ्यूजन ऑफ दीज पार्टिकल्स. तो आज के लिए इतना ही. इन माय नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस दैट ट्रांसपोर्टेशन इन हायर प्लांट्स. अस्सलाम वालेकुम.